हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका आज की नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Hyundai की BS6 कार्स में लॉक अनलॉक की साउंड को म्यूट एंड म्यूट कैसे किया जाता है। तो अभी हमारे पास जो वेरिएंट है वो है वर्ना का SX मॉडल। तो अभी अगर हम इसको लॉक करते हैं या अनलॉक करते हैं, इसकी साउंड म्यूट है। तो इसको अगर हमें अनम्यूट करना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। हमारे पास ये रिमोट है, इसमें 3 बटन हैं। तो उसको अनम्यूट करने के लिए हमें लॉक अनलॉक को प्रेस करना है। जैसे ही हम इसको प्रेस करेंगे, जो हमारा इंडिकेटर है वो ब्लिंक करेगा। देखो इसकी जो साउंड है वो वापस आ चुकी है। दोबारा इसको अगर हमें म्यूट करना है, सेम प्रोसेस हमें रिपीट करना पड़ेगा। इसको हम दोनों बटन प्रेस करेंगे तो जो हमारे इंडिकेटर है वो ब्लिंक करेंगे 4 बार। अब ये ब्लिंक करेंगे 4 बार तो देखो इसकी साउंड जो है वो दोबारा से म्यूट हो चुकी है।